हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब। ये गाड़ी है लैक्जिस GS 300, 2005 मॉडल गाड़ी है। गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। गाड़ी क्रैंक कर रही है बट स्टार्ट नहीं हो रही है। ठीक है, मैं भी आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसे ही मैंने ब्रेक पुश किया, इसके ग्रीन लाइट जल गई है। जैसे मैं इसको करूँगा, ये देखो, गाड़ी क्रैंक कर रही है, भाई स्टार्ट नहीं हो रही है। ठीक है, इसको मैं कर रहा हूँ स्कैन। ये रहा इंजन, रीड कोड फॉल्ट, इंजन इमोबलाइजर सिस्टम, करंट भी है और हिस्ट्री में भी है कोड। ठीक है, ये गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है। B2799 B2799 तो दोनों कोड है, एक ही कोड है। ये करंट भी है, हिस्ट्री में भी है। तो वो बोला इसके इमोबलाइजर के का कोड आ रहा है इसके अंदर। ठीक है, तो इंशाल्लाह मैं देखता हूँ इसमें कहाँ प्रॉब्लम है और शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ। B2799 कोड इसके अंदर है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी मैं इसका इमोबलाइजर देखता हूँ बाहर निकाल के, फिर आपको उसका वोल्टेज चेक कराऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखो फ्रेंड्स, ये इसका इमोबलाइजर, मैंने इसका इमोबलाइजर बाहर निकाल लिया है। इसमें 5 वायर है। ये जो 2 वायर है ये 12 वोल्ट की है, ग्रीन और ग्रीन लाइट, इसमें 12 वोल्टेज आएंगे। और जो ये 2 वायर है, एक पिंक कलर की और एक ये लाइट ग्रीन, ये जा रही है स्विच में, ये जा रही है इस स्विच में। ठीक है, और ये वायर है यहाँ अर्थ की। ठीक है, अभी हम चेक करते हैं कि यहाँ 12 वोल्टेज आ रहे हैं क्या इन 2 वायर में। ये 2 वायर देख लो ग्रीन, इनमें 12 वोल्टेज आने चाहिए। मेरा मल्टीमीटर है, मैं लगा ग्रीन वायर में, देखो। ठीक है, ये नंबर 1 पिन जो है वो ग्रीन वायर की है। ठीक है, यहाँ 12 वोल्ट शो नहीं कर रहा है, आप लोग देख सकते हो। अब मैं लगाता हूँ लाइट ग्रीन वायर में। ये लगाया मैंने लाइट ग्रीन वायर में, देखो नंबर 3 है ये पिन यहाँ। ये देखो यहाँ शो हो रहे हैं 12 वोल्टेज। ठीक है, तो ये जो ग्रीन वायर है इसमें 12 वोल्टेज नहीं आ रहे हैं। ये 2 वायर 12 वोल्टेज की है। ये 2 वायर जा रही है इसमें हाफ स्विच में जा रही है ये, और ये जा रही है, ये है अर्थ की वायर। ठीक है, ये मैं यहाँ चेक करता हूँ इस वायर में क्या मसला है, तो आप लोगों को दिखाता हूँ। देखो फ्रेंड्स, इसका फोल्ड यहाँ पे था, यहाँ से वायर कटी हुई थी, ये मैंने सोल्डिंग कर दी है। ठीक है, अगर आप इमोबलाइजर लगा के चेक करोगे तो आपको फ़ायदा रहेगा, आपको पता हो जाएगा कि इसका इमोबलाइजर ओके है कि नहीं है। ठीक है, मैंने जैसे आपको बताया अभी, ये जो ग्रीन वायर है इसमें 12 वोल्टेज आएंगे, इसमें 12 वोल्टेज आएंगे रीडिंग के, इस अगले में 12 वोल्टेज आएंगे, उससे अगले में भी 12 वोल्टेज आएंगे। यहाँ आएगा ग्राउंड। इसको लगाने के बाद अगर यहाँ 4 12 वोल्टेज आ रहे हैं और एक ग्राउंड आ रहा है तो समझो आपका इमोबलाइजर भी ओके है। मैं भी आपको लोगों को चेक करके दिखाता हूँ। ये देखो, मैंने लगाया ग्रीन वायर में, ये 12 वोल्ट यहाँ आ गए हैं। ठीक है, अब लगाया मैंने लाइट ग्रीन वायर में, ये देखो यहाँ भी भैया 12 वोल्ट ही है ये भी। ठीक है, अब मैं करता हूँ इससे अगले में, जो पिंक कलर की वायर है इसमें 12 वोल्टेज आएंगे। ठीक है, थोड़ी बैटरी डाउन है इस वजह से वो हो रहा, और इससे अगले में भी 12 वोल्टेज आएंगे इमोबलाइजर लगा के। सही नहीं लगी वायर, मेरे को वायर सही लगा लूँ मैं। ये देखो, ठीक है, और इस अगले में आया ग्राउंड। मल्टीमीटर और टेस्टर सेम है, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने आपको लोग चेक करा दिया है। सही नहीं लगी वायर ज़रा, अब लगी सही। ये बार थोड़ा सही लगा लूँ मैं। ये देखो, इस हमारा ग्राउंड। ठीक है, यानी हमारा इमोबलाइजर भी ठीक है। इमोबलाइजर लगा के यहाँ पे आएंगे
12 वोल्टेज और एक ग्राउंड, और बिना इम्बलाइजर के यहाँ आएंगे 2 12 वोल्टेज, और ये जो 2 वायर ये सिग्नल की है, जब आप वहाँ से स्विच ऑन ऑफ करोगे तो यहाँ जब प्लस शो करेगा, और ये वायर अर्थ की है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी मैं ज़रा गाड़ी स्टार्ट करता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी करते हैं गाड़ी स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, आइए अब आप समझ गए होंगे। इसका पूरा कंप्लीट तो कोई गाड़ी आएगी तो इंशाल्लाह मैं बताऊंगा। कंप्लीट कोई गाड़ी आ नहीं रही अल्हम्दुलिल्लाह। इसके उस वायरिंग में फॉल्ट था, मैंने आपको दिखा दिया है, सोल्डिंग कर दिया वायर। आज अब आप समझ गए होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, या अल्लाह खुदा हाफिज़।